देख सकते हैं कितना बारिश हो रहा, बहुत ही हो रहा है। देखिए इधर भी पानी भरा हुआ है, देखिए आ रहा है धीरे धीरे। देख सकते हैं पूरा पानी पड़ रहा है इधर। आप लोग की तरफ पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा, कमेंट करके हमको ज़रूर बताइएगा। देख सकते हैं कैमरा की वजह से इतना साफ से नहीं दिख रहा है, लेकिन बहुत ही पड़ रहा है पानी। जिस देखिए घर तक पानी आ रहा है, तो सोच सकते हैं कितना पड़ रहा होगा पानी। देख सकते हैं पूरा इधर से मतलब पानी आ रहा है, देखिए इधर से आ रहा है पूरा ही, बहुत ही ज़्यादा पड़ रहा है इधर।